तो हम लोग कौन सा गेम खेलने वाले हैं? रेलगाड़ी। कौन सा? तो ये रेलगाड़ी का क्या है बताओ? सबसे पहले क्या होता है? इंजन। क्या होता है? और पीछे क्या होते हैं? हाँ, रेलगाड़ी के डिब्बे। ठीक है, तो स्टार्ट करें? पता है ना कैसे बोलती है रेलगाड़ी? चलो स्टार्ट करो। छुक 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 पो। अब खड़े हो जाओ, स्टेशन आ गया है रेलगाड़ी का। ठीक है, चलो अब सवारी उतर रही है। ठीक है, चलो हाथ छोड़ दो, ताली बजाओ।